हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल दीप्रिशिता शो। आज बात करने वाले हैं हम आपकी प्रेगनेंसी अगर चल रही है तो काफ़ी सारे क्वेश्चंस होते हैं आपके माइंड में, और एक जो क्वेश्चन होता है आपके माइंड में, क्या आपका बच्चा आपको सुन सकता है। और जो दूसरा क्वेश्चन होता है इससे रिलेटेड वो ये होता है कि बाहर की जो बहुत तेज़ आवाज़ें हैं, क्या उसका बच्चे पे कोई इफ़ेक्ट पड़ता है, क्या उसका बच्चे पे कोई हार्मफुल इफ़ेक्ट पड़ता है। इसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं कि बच्चा आपका जब पेट में होता है तो कौन सी एज से बच्चा आपको सुनना स्टार्ट कर देता है, किस तरह की आवाज़ें हैं जो बच्चे के लिए हार्मफुल होती है, और किस तरीके के आवाज़ें हैं जो, या किस तरीके का म्यूज़िक है जो आपको ज़रूर सुनना चाहिए जो बच्चे के लिए अच्छा रहता है। इन सब के बारे में वीडियो में बात करेंगे। और वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूँगी, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में एक बेल आइकन दिया हुआ है उसको भी प्रेस कर लीजिए, ताकि आने वाले टाइम में जितने भी वीडियोस पोस्ट होते हैं चैनल पे उनका नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल जाए। तो बात करते हैं कि जो भी बाहर से आवाज़ें आती हैं, मतलब आप जिस भी एरिया में हो या जहाँ पे भी काम कर रहे हो या जहाँ पे भी आप कहीं जा रहे हो, वहाँ की जो आवाज़ें हैं, क्या बच्चे का उस पर कोई असर पड़ता है बच्चे के ऊपर। और सबसे पहले तो मैं यहाँ पे ये बात करना चाहूँगी कि कौन सा ऐसे एज है, ऑब्वियसली आप जब प्रेग्नेंट हैं तो कौन सा ऐसा हफ्ता है या कौन सा ऐसा महीना है जब आपका बच्चा आपको सुनना स्टार्ट कर देता है। इसके बारे में सबसे पहले बात कर लेते हैं। तो जैसे जैसे आपका 5वां महीने के आसपास आप रहेंगे या फिर 22वां हफ्ता करीब आपका चल रहा होगा। अब ये हर एक केस में अलग होता है, तो 1-2 हफ्ते ऊपर नीचे हो सकता है, तो उसमें आप टेंशन मत लेना। या ऐसा भी नहीं है कि बस 22वां हफ्ता चल रहा है तो अभी से ही बच्चा आपको सुनना स्टार्ट करेगा। कुछ लोगों के केस में 1-2 हफ्ते पहले भी स्टार्ट हो जाता है, कुछ लोगों के केस में 1-2 हफ्ते बाद भी स्टार्ट हो जाता है। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये भी आ रहा होता है कि हमें कैसे पता चलेगा कि बच्चा हमें सुन रहा है, उसके बारे में मैं आगे बात करूँगी। तो यहाँ पे ये बात करें कि कौन से टाइम से बच्चा जो है आपको सुनना स्टार्ट कर देता है। तो ये 5वें महीने के आसपास या 22वें हफ्ते के आसपास बच्चा आपको सुनना स्टार्ट कर देता है। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन ये भी क्लियर कर लेते हैं साथ में ही कि बाहर की जो बहुत ज़्यादा लाउड नॉइज़ होती है, बहुत ज़्यादा तेज़ आवाज़ें होती हैं, क्या उसका बच्चे पे कोई गलत इफ़ेक्ट पड़ता है, कोई हार्मफुल इफ़ेक्ट पड़ता है। तो यहाँ मैं आपको बता दूँ कि येस, अगर आप बहुत तेज़ आवाज़ में रह रहे हैं या आप ऐसे किसी जगह में जा रहे हैं जहाँ बहुत तेज़ आवाज़ है, अब वो किस तरीके की आवाज़ हो सकती है, जैसे कि सपोज़ आपका कोई वर्क प्लेस है, आप जहाँ काम करते हैं वहाँ बहुत तेज़ आवाज़ें होती है, जैसे फैक्ट्रीज वगैरह होती है, उस साइड में बहुत ज़्यादा आवाज़ें होती हैं। अब कॉन्टीन्यूसली, क्योंकि आप वर्किंग हैं, आप डेली ऑफिस जा रहे हैं और कॉन्टीन्यूसली आप इन आवाज़ों में रह रहे हैं, तो डेफिनेटली बच्चे के ऊपर असर पड़ेगा इसका। या फिर जैसे प्लेन्स वगैरह की आवाज़ होती है, वो बहुत, जेट वगैरह की जो आवाज़ होती है वो बहुत ज़्यादा तेज़ होती है। तो आप किसी ऐसे एरिया में रहते हैं जो एयरपोर्ट के आसपास है, या फिर आपका ऐसा काम है, आप एयरपोर्ट के आसपास रहते हैं, या प्लेन की आवाज़ बहुत ज़्यादा आपके पास में रहती है, तो वो भी बच्चे पे एक ख़राब इफेक्ट, गलत इफेक्ट जो है वो डालती है। तो इस तरीके की आवाज़ों से आपको थोड़ा सा दूर रहना चाहिए। किस तरीके का आपको कैसे पता चलेगा कि बच्चे के ऊपर जो है इन आवाज़ों का असर हो रहा है। आप देखोगे कि जब भी आप किसी ऐसी जगह में जाते हो कि जहाँ बहुत तेज़ आवाज़ है, आप देखोगे कि बच्चे की मूवमेंट ना आपको एकदम अजीब सी लगेगी, बहुत तेज़ लगेगी। कुछ इस तरीके का भी लग सकता है कि बच्चा अंदर जो है जंप कर रहा है, या बहुत ज़्यादा तेज़ मूवमेंट आपको लगेगी। तो उस केस में आप समझ सकते हो कि इस आवाज़ से जो है बच्चे को प्रॉब्लम हो रही है, तो आपको उसको थोड़ा सा अवॉइड करना चाहिए। अब जैसे कुछ लोग कॉन्सर्ट वगैरह पे जाना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, कुछ लोग को म्यूज़िक बहुत ज़्यादा पसंद होता है, या थिएटर्स वगैरह भी आप जाते हो तो वहाँ भी आवाज़ बहुत तेज़ होती है। तो मैं आपको यही एडवाइस करूँगी कि आपकी प्रेगनेंसी जब तक चल रही है, जब तक भी डिलीवरी नहीं हो जाती, तो प्लीज़ ये जो बहुत तेज़ आवाज़ें हैं इनसे थोड़ा सा दूर रखिए अपने आप को। हालांकि साइंटिफिकली बहुत ज़्यादा प्रूवन नहीं है कि इन तेज़ आवाज़ों का बच्चे पे इफ़ेक्ट पड़ता है, बट कुछ एनिमल्स पे रिसर्च हुई है जिससे पता चलता है कि अगर बहुत तेज़ आवाज़ में जो है छोटे बेबीज़ रहते हैं या जो प्रेग्नेंट वुमेन्स है वो रहती हैं, तो उसका जो है असर पड़ता है। तो कोशिश कीजिए कि आप इन आवाज़ों से थोड़ा सा दूर रहिए। और इनफैक्ट जो प्रेग्नेंट वुमेन्स हैं वो भी इन बहुत तेज़ आवाज़ों के बीच में रहती हैं, तो उनके ऊपर भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है। आपका जो स्ट्रेस हार्मोन है वो इंक्रीज़ होता है, आपको स्ट्रेस बहुत ज़्यादा होता है, उससे आपका हार्ट रेट बढ़ जाता है। तो ओवरऑल आपके लिए भी अच्छा नहीं है और आपके बच्चे के लिए भी अच्छा नहीं है। तो जितना अवॉइड हो सके तेज़ आवाज़ों से आप दूर रहिए। आप प्रेग्नेंट हैं, एक बेबी आपके अंदर है, तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है कि बेबी को आप हर तरीके से सेफ रखिए। तो अगर हो सकता है तो प्लीज़ इन आवाज़ों को आप थोड़ा सा अवॉइड कीजिए।
अच्छा, थोड़ा-सा मैं यहाँ पे ये भी बात करना चाहूँगी कि जब आप इन तेज़ आवाज़ों के बीच में बहुत ज़्यादा रहते हैं, तो बच्चे का उस पे बच्चे के ऊपर क्या असर पड़ता है। हमने पहले भी बात की कि आप देखोगे कि जब आप बहुत तेज़ आवाज़ के बीच में हैं, तो एकदम से आप देखोगे कि बच्चा बहुत तेज़ मूवमेंट कर रहा है, मूवमेंट बहुत ज़्यादा तेज़ हो गई है बच्चे की, तो उससे आप थोड़ा-सा अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस आवाज़ से जो है बच्चे को प्रॉब्लम हो रही है। और अब जब रेगुलर बेसिस पे इन आवाज़ों के बीच में, यानी बहुत ज़्यादा शोर के बीच में आप रहते हैं, तो काफ़ी चीज़ें हैं जो प्रॉब्लम्स और भी हो सकती हैं। बच्चे के ब्रेन के ऊपर इसका थोड़ा-सा असर पड़ता है। हालाँकि जब बच्चा माँ के पेट में होता है, तो नेचुरली वो इस तरीके से क्रिएट हुआ होता है कि वो सेफ़ होता है बिल्कुल आपके पेट के अंदर, आपके वॉर्म के अंदर। लेकिन फिर भी क्योंकि एक पर्टिकुलर टाइम के बाद बच्चा आपको सुनना स्टार्ट कर देता है, आप अगर उससे बात करते हैं ना, तो आप देखोगे कि बच्चा आपको रिएक्शन देता है। मतलब ऑब्वियसली मूवमेंट के थ्रू ही बच्चा रिएक्शन देगा, तो बच्चा रिएक्ट करता है आगे से। तो इन तेज़ आवाज़ों के बीच में भी जब एक पर्टिकुलर टाइम के बाद में आप रहते हो, तो बच्चे के ऊपर उसका असर पड़ सकता है। बच्चे की सुनने की क्षमता के ऊपर थोड़ा-सा फ़र्क उसका पड़ सकता है, बच्चे के ब्रेन के ऊपर थोड़ा-सा फ़र्क पड़ सकता है। तो ये काफ़ी सारी चीज़ें हैं। कई बारी प्रेग्नेंट वुमेन्स को इतना ज़्यादा स्ट्रेस हो जाता है कि आपकी डिलीवरी भी कई बारी प्रीमैच्योर हो जाती है। तो कोशिश यही करनी है कि इतना तेज़ आवाज़ के बीच में नहीं रहना है। जैसे मैंने पहले भी कहा कि कुछ कॉन्सर्ट वगैरह है, कुछ म्यूज़िक शोज़ वगैरह आप अटेंड करना चाहते हो या थिएटर वगैरह आप जाना चाहते हो, इस टाइम पे थोड़ा अवॉइड कर दीजिए। फ्लाइट्स वगैरह में भी अगर आप बहुत ज़्यादा ट्रैवल करते हो या आपका काम ऐसा है या आपको आना-जाना पड़ रहा है, एटलीस्ट इस टाइम पे आप थोड़ा-सा अवॉइड उसको कर सकते हैं, तो वो बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए। तो ये मैंने आपको बता दिया कि बहुत तेज़ आवाज़ में अगर बच्चा रहता है, तो आप भी रहते हैं और बच्चा भी रहता है, तो आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। अब बात करते हैं कि क्या सॉफ्ट म्यूज़िक आप सुन सकते हैं या किस तरीके का म्यूज़िक आप सुन सकते हैं। तो यहाँ मैं आपको ये बता दूँ कि सॉफ्ट म्यूज़िक सुनने का इम्पैक्ट बहुत अच्छा होता है आपके ऊपर। ऐसा म्यूज़िक जो आपको पसंद हो, ऐसा म्यूज़िक जो आपको आराम देता हो। और आप देखोगे कि जब आप कुछ म्यूज़िक सुन रहे हो ना, तो आपको बच्चे की मूवमेंट में भी एक अलग तरीके की हलचल दिखेगी। एक लगेगा आपको कि बच्चा भी उस म्यूज़िक को एंजॉय कर रहा है। तो वो म्यूज़िक आपको सुनना चाहिए, हल्की आवाज़ में सुनना चाहिए। हम एज ए ह्यूमन एक पर्टिकुलर रेंज होती है जो हम सुन सकते हैं, एक लिमिट होती है जितनी आवाज़ तक हम सुन सकते हैं, जितना आवाज़ सुनना सेफ़ है। अगर आप इससे ऊपर सुन रहे हो तो वो आपके लिए हार्मफुल है। अगर आप उतना सुन रहे हो या उसे थोड़ा सा कम सुन रहे हो, वो बिल्कुल आपके लिए अच्छा है। तो म्यूज़िक आपको डेफिनेटली सुनना चाहिए, क्योंकि प्रेगनेंसी में वैसे भी स्ट्रेस बहुत ज़्यादा होता है। किसी भी चीज़ को लेके हो सकता है, आपके वेट गेन को लेके हो सकता है, आपके डिलीवरी को लेके हो सकता है, या कुछ भी हो सकता है। स्ट्रेस आजकल हमारे साथ में रहता ही है, तो प्रेग्नेंट वुमेन्स को स्ट्रेस थोड़ा सा और ज़्यादा हो जाता है। तो अपने स्ट्रेस को थोड़ा सा कम करने के लिए, अपने आप को हैप्पी रखने के लिए आप म्यूज़िक सुनिए, सॉफ्ट म्यूज़िक सुनिए। आपके लिए भी अच्छा है, बच्चे के लिए भी अच्छा है। तो आई होप आपके जितने भी क्वेश्चंस होंगे इसमें क्लियर हो गए होंगे, और हो गए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आगे मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। थैंक यू सो मच।